Bismillahirrahmanirrahim. Start with the name of Allah, who is most merciful and beneficent. Now we discuss the main neurotransmitter which involve in sexual activity. As we already discussed in previous lecture, the psychological health of a patient, of an individual during sexual activity should be at their maximum and optimal level. Due to any disturbance at a cognitive level, which chemical disturb? Now we discuss one by one all these neurotransmitter which involve in sexual activity. अगर ये neurotransmitter due to any reason disturb होते हैं तो sexual activity में क्या disturbance होती है, क्या problem हो सकती है, अब हम उसको one by one discuss करते हैं. The main neurotransmitter which involve in sexual activity are, first one is serotonin, second one is dopamine, oxytocin, norepinephrine and epinephrine. These are the five main neurotransmitter which involve in sexual activity. If we discuss one by one, these are neurotransmitter also perform the other function which interlink with the sexual activity. For example, serotonin. Serotonin also play a main role in anxiety or depression. The reuptake of serotonin create the depressive phase and increase the anxiety level. In sexual activity, serotonin also play important role, because in state of sexual activity the individual also feel anxiety. If this anxiety level become high, then sexual activity become down and performance of the individual become doubted. So serotonin is very important during the sexual activity. So serotonin jo hai wo इनडायरेक्ट जो सेक्सुअल एक्टिविटी में बहुत अहम किरदार अदा करता है. इसका फ्लो जो है वो सेक्सुअल एक्टिविटी को उसके नॉर्मल लेवल तक रखता है. अगर ड्यू टू एनी रीजन ये बढ़ जाए या बहुत कम हो जाए तो सेक्सुअल एक्टिविटी अपनी जो है वो परफॉर्मेंस कम कर देती है. दूसरा जो इंपॉर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर है वो डोपामीन है. डोपामीन आल्सो प्ले अ इंपॉर्टेंट रोल इन साइकोसिस और इन अदर साइकोटिक डिसऑर्डर. फॉर एग्जाम्पल स्किज़ोफ्रेनिया is also a main psychiatric disorder. In this disorder, dopamine regulation disturb, then the patient feel hallucination and delusion, other psychiatric symptom. In sexual activity, this neurotransmitter also play a important role. If due to any reason the dopamine quantity or regulation disturb, then sexual activity also disturb or doubted. Oxytocin is the next important hormones. So on the same line, epinephrine and non-epinephrine also important sexual activity. These two neurotransmitter also important in anxiety, especially in epinephrine. Epinephrine create the state of readiness for any action. हम ये कह सकते हैं कि सेक्सुअल एक्टिविटी में जो फोर प्ले होता है वो न्यूरोट्रांसमीटर जो इंपॉर्टेंट फोर प्ले में होता है वो एपिनेफ्रिन एंड नॉन एपिनेफ्रिन जो होता है उसका बैलेंस है. अगर फोर प्ले में एपिनेफ्रिन और नॉन एपिनेफ्रिन अपनी जो है रेगुलेशन को मेंटेन नहीं कर पाता, तो इस वजह से जो है अगले जो प्री मेच्योर एजेकुलेशन है या दूसरे जो सेक्चुअल अबनॉर्मैलिटीज है वो प्रोड्यूस हो सकती है. सो वी कैन से दैट इन सिंपली द रेगुलेशन ऑफ ऑल दीज फाइव न्यूरोट्रांसमीटर इज वेरी इंपॉर्टेंट इन सेक्चुअल एक्टिविटी. Now we discuss deeply one by one these are neurotransmitter. Number one is dopamine. Increase sexual desire. Due to any psychiatric condition or psychological disturbance, if dopamine regulation disturbed, then the patient feel low libido, low sexual desire. So dopamine जो है वो इंक्रीज करता है सेक्सुअल डिजायर में. जैसा कि आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जो साइकोटिक पेशेंट होते हैं उनमें सेक्सुअल डिजायर बहुत ज़्यादा हो जाती है. ड्यू टू एनी रीअपटेक एंड डिस्टर्ब रेगुलेशन ऑफ डोपामीन,
The libido or sexual desire of sexual of a psychotic patient increase. So इस सिचुएशन में आपने अक्सर देखा होगा कि जो साइकेट्रिक पेशेंट है स्पेशली जिन्हें इनसाइड डिस्टर्ब हो जाती है ड्यू टू डोपामीन डिस्टर्बेंस रेगुलेशन की वजह से उन्हें डिसइनहिबिशन हो जाती है, यानी कि उन्हें अपने आप की खबर नहीं रहती कि कहाँ कौन सी चीज़ एक्सपोज करने वाली है कौन सी नहीं है, कौन सी बात कहाँ करने वाली है कौन सी नहीं है. तो इन सिंपल डोपामीन रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेक्सुअल डिजायर एंड सेकेंड वन इज सेरोटोनिन. सेरोटोनिन also create the low mood, and when a person suffer from any depressive phase then the sexual function or sexual desire become down. So serotonin regulation also disturb the sexual activity on pons and midbrain. And next one, oxytocin, bonding between sexual partner, contentment, calm and security. ये वो एलिमेंट्स हैं जो साइकोलॉजिकल लेवल पे पार्टनर को रिलैक्स करता है. ऑक्सीटॉक्सिन वो स्पेशल जो न्यूरोट्रांसमीटर है जो पार्टनर को ड्यूरिंग सेक्स एक दूसरे के साथ जो है कंफर्टेबिलिटी में सफ़र करवाता है कि अगर एक पे अगर पार्टनर में आपस में वो लाइकिंग या डिसलाइकिंग या कोई भी ऐसी जो है साइकोलॉजिकल मिसमैच है तो ऑक्सीटॉक्सिन जो है उसकी जो सेक्रीशन है वो डिस्टर्ब हो जाएगी. अगर वो डिस्टर्ब हो जाती है तो सेक्सुअल जो एक्टिविटी है वो डिस्टर्ब होगी, जिसकी वजह से मेल और फीमेल ऑन बोथ लेवल द सेक्सुअल परफॉर्मेंस बिकम डिक्रीज. सो ऑक्सीटॉक्सिन जो है वो इम्पॉर्टेंट होता है आपस की अटैचमेंट का, आपस में इनसिक्योरिटी का, इनसिक्योरिटी ड्यूरिंग सेक्स एंड फील कंफर्ट ड्यूरिंग सेक्स. एंड नेक्स्ट वन हार्मोन इज टेस्टोस्टेरोन, इंक्रीज सेक्सुअल डिजायर इन बोथ मेल एंड फीमेल. एंड नेक्स्ट वन एस्ट्रोजन इन मेल इंक्रीज सेंसिटिविटी टू सेक्सुअल स्टिमुलेशन. लुब्रिकेशन आर आल्सो कॉज्ड by these estrogen and lubrication arise the arousal of the sexual activity. And next one is progesterone, decrease the sexual drive. Cortisol and prolactin, these are the neurotransmitter which decrease the sexual desire, because these जैसे कि आप जानते हैं कि cortisol also increase in the level of aggression, यानी कि किसी भी साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस में ये जो न्यूरोट्रांसमीटर होते हैं ये ज़्यादा होना शुरू हो जाते हैं, और जब न्यूरोट्रांसमीटर की जो रेगुलेशन वो डिस्टर्ब होगी तो सेक्सुअल एक्टिविटी जो है उसकी डिज़ायर है वो कम होना शुरू हो जाएगी, और जब सेक्सुअल डिज़ायर कम होगी तो फैंटसीज और थॉट्स कम होंगे, जब थॉट्स कम होंगे तो सेक्सुअल परफॉर्मेंस जो है वो डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएगी. इसके बाद जो जेंडर डिफरेंसेस इन सेक्सुअल बिहेवियर, जैसा कि हम हमारे कल्चर के मुताबिक हमारी सोसाइटी के मुताबिक जो दोनों के जेंडर डिफरेंसेस हैं इन सेक्सुअल बिहेवियर उनके एक्सप्रेशन में उनके पार्टिसिपेशन में फ़र्क है. फॉर एग्जांपल जिस तरह लेमेन टर्म में हम कहते हैं कि जो मेल होते हैं इनमें सेक्सुअल डिज़ायर ज़्यादा होती है, ये ड्यूरिंग सेक्स ज़्यादा एक्टिव होते हैं, जबकि फीमेल जो होती हैं ड्यूरिंग सेक्स पैसिव होती हैं. अब जो मेल होते हैं वो कह सकते हैं इंक्रीज फ्रीक्वेंसी ऑफ सेक्सुअल थॉट्स, रेडीनेस टू इंगेज इन सेक्सुअल एक्टिविटी एंड सेक्सुअल ड्राइव फ्रॉम फीमेल बायोलॉजिकल डिटरमिन सेक्सुअल एक्टिविटी इवन इन अब्सेंस ऑफ सेक्सुअल डिजायर मोटिव्स प्लेजिंग एंड मेंटेन इंटरेस्ट ऑफ द पार्टनर. यानी कि यहाँ जेंडर डिफरेंसेस में जेंडरल जो रोल है वहाँ इंपॉर्टेंट है कि जो मेल होता है उसमें ज़्यादा थाट्स आते हैं, वो ज़्यादा एक्टिव होता है ड्यूरिंग सेक्सुअल एक्टिविटी, जबकि फीमेल जो होती है वो पैसिव होती हैं इन ऑफन केसेस. लेकिन ये क्या यहाँ ये इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि विदाउट एनी डिज़ायर विदाउट एनी इंटरेस्ट फीमेल आल्सो पार्टिसिपेट इन सेक्सुअल एक्टिविटी एंड ट्राई टू सेटिस्फाइड द मेल पार्टनर फ्रॉम दिस ऑल फेजेस. सो दिस इज़ द मेन जेंडर differences in sexual behavior. The main sexual behavior which observe in all culture, the number one is masturbation. What first of all clear the concept of regarding the masturbation. Masturbation is a physical stimulation of gender by oneself from sexual pleasure. In simple,
कि विदाउट प्रेजेंस ऑफ सेक्स पार्टनर द सिंगल पार्टनर सेटिस्फाइड देयर सेल्फ बाय देयर ओन प्रैक्टिस बाय देयर ओन एक्ट. सो मास्टरबेशन इज अ सिंपल एंड मोस्ट प्रैक्टिकल वे टू सेटिस्फाइड द देयर सेक्सुअल डिजायर. अब मास्टरबेशन के बारे में डिफरेंट मिथ्स हैं, डिफरेंट मिसकंसेप्शंस हैं, जिनमें ये है कि अगर कोई मास्टरबेशन ज़्यादा करता है तो उसको जो है वो इनफर्टिलिटी का शिकार हो सकता है, उसमें जनरल वीकनेसेस हो सकती हैं, या उसकी जो शादीशुदा लाइफ वो ख़राब हो सकती है. ये सारी मिथ हैं, इनका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं. तो इसमें शेम एंड मिस्ट्री एंड लॉस ऑफ सेक्सुअल पावर एंड पोटेंसी कॉज मेंटल इलनेस, लॉस ऑफ मैनहुड, लॉस ऑफ मेल वर्जिलिटी, सिम्पटम ऑफ इमोशनल डिस्टर्बेंस ओनली इफ लूजिंग कंट्रोल, इम्पल्सिविटी. दीज मिथ्स ऑल जनरेट द साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस एंड ड्यू टू साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस डिस्टर्ब द साइकोलॉजिकल सेक्सुअल परफॉर्मेंस. अब यहाँ यह है कि जब कोई शख्स ज़्यादातर मास्टरबेशन में इन्वॉल्व रहता है या डॉक्टर को वो हिस्ट्री देता है, साथ वो अपने इस फियर्स को भी शेयर करता है कि मैं बहुत अरसे तक खुद से मास्टरबेशन की एक्टिविटी में रहा हूँ, लिहाजा मुझे ये महसूस हो रहा है कि मैं कमज़ोर हो गया हूँ, या मैं अब बच्चे पैदा करने की पोजीशन में नहीं रहा, या मुझसे जो सेक्सुअल एक्ट पावर है वो ख़त्म हो गई है. तो डॉक्टर को चाहिए कि वो इन चीज़ों को क्लियर करे. यहाँ बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं कन्वे करने जा रहा हूँ कि व्हेन यू टेक द हिस्ट्री ऑफ द पेशेंट रिगार्डिंग द मास्टरबेशन देन क्लियर द ऑल मिथ्स एंड मिसकंसेप्शन. बिकॉज इफ अ पेशेंट हैव दीज मिथ्स एंड कंसेप्शन देन ही आर शी डिस्टर्ब, देन दिस साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस क्रिएट अ अदर प्रॉब्लम, फैमिली डिस्प्यूट्स एंड अदर अबनॉर्मैलिटीज ड्यूरिंग सेक्स. उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज सेक्स ओरिएंटेशन. सेक्स ओरिएंटेशन मीन्स everybody know about their sex role, कि what they do, what they do not do, what they do during the sex, what they do not during the sex. According to APA, sex of those to whom are in sexually and romantically attract, heterosexually 95%, homosexually 1-5%. यानी कि किस तरह के relation में, किस तरह के ताल्लुक में एक individual जो है वो सेक्सुअल एक्टिविटी में इन्वॉल्व होता है, जिसमें होमोसेक्सुअलिटी है, हेटरोसेक्सुअलिटी है, बाइसेक्सुअलिटी है, एसेक्सुअलिटी है एंड पॉलीसेक्सुअलिटी है. ये सब सेक्सुअल बिहेवियर के डिफरेंट फॉर्म्स हैं. मसलन एक फीमेल फीमेल के साथ कंफर्ट फील कर सकती है, मेल मेल के साथ कंफर्ट फील कर सकता है, या एक मेल फीमेल के साथ कर सकता है. बाज़ औक़ात के सेक्सुअल एक्टिविटी में इंटरेस्ट ही नहीं होता, बाज़ औक़ात ये जो टेंडेंसी है चेंज होती रहती है टाइम टू टाइम. सो सेक्सुअल बिहेवियर और सेक्सुअल ओरिएंटेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एंड अकॉर्डिंग टू नॉर्म्स वैल्यूज एंड कल्चर दीज नॉर्मेलिटीज डिफाइन. And the next one is biological determination, congenital makeup. These are all determine the sex orientation. Male chromosome number 8 and XQ28 is responsible for the these all dimensions. Female hypothyroidism also disturb the sexual activity. Thank you very much.